Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing integration and this is a video lecture number 8. I hope you have already watched part 1 to part 7 before watching part 8. And in this lecture we will discuss about the method of substitution. What are the method of substitution and what will be the use of all this? So let me discuss a few questions and thereafter we will discuss the method as well. So substitutions are this is called a special integral. This form of integration is called a special integral. A special integral. What is that? These are the types we will use it later on directly. Dx upon a square plus x square. Then put substitution. If there is a square plus x square, then what will happen? We should put x is equal to a sine theta, a tan theta. Means there are certain pattern that you need to use. Integration r will be like this. Dx upon a square minus x square and dx upon x square minus a square. These are the three basic function of integration that we need to use. Here dx upon x square minus a square, like this. So these three type of integration, what would be their answer? Let me write the answer of all these and thereafter we will prove it why this would be answer. This is 1 by a tan inverse x by a plus c. That will be 1 by 2a log of a plus x upon a minus x plus c. And that will be 1 by 2a log of x minus a upon x plus a plus c. Right? Why and what? To solve this question, what you need to do is you need to learn some substitution. And these are important substitution. Important substitution. Okay? What are these important substitutions? That wherever there is an anywhere a to a square plus x square something is given, you need to put x is equal to a tan theta, right? If there is a square minus x square, put x is equal to a sine theta or a cos theta even. And x square minus a square, then put x is equal to a sec theta. You can also simultaneously put here x is equal to a cot theta, or here x is equal to a cos theta, or here x is equal to a cosec theta. But any one of them can be put, and on the basis of that, we can find the desired result. How and why? Let me explain this. So, considering the same, we will find here the next, first of all, we are going to prove the first formula. What is that? It can be considered as question number 1 for today. This is dx upon a square plus x square. As I had discussed, you need to put, what to put? X is equal to a tan theta. Then dx is equal to what? Dx by d theta. If you differentiate with respect to theta, a tan theta, derivative of tan theta is sec square theta. So dx can be written as a sec square theta d theta. It means we can write this integration as, this integration will be, in place of dx, we can write a sec square theta d theta. And here this is a square. In place of x, what I have substituted? A tan theta. So a square x square would be a square tan square theta, right? Now, if I took a constant, that is taken common, sec square theta. In denominator, if I took a square common, a square can be taken outside common. And now, what is left? 1 plus tan square theta. 1 plus tan square theta. 1 plus tan square theta is also sec square. So 1 a and 1 a cancel, 1 by a left. Here sec square theta divided by sec square theta, that is cancels and 1. So what would be left? 1 by a integral d theta. Integral dx will give x. Integral d theta will also give theta.
and therefore it will be 1 by a theta plus c. What about theta? So to define this theta, theta can be, since, let me explain this here, x is equal to a tan theta. So x by a can be written as tan theta, right? And theta would be tan inverse x by a. So theta is nothing else but tan inverse x by a. So in place of theta, I can put tan inverse x by a. Tan inverse x by a plus c. And this is what the result, what we had discussed in the previous slide, that theta would be tan inverse x by a. X by a. So first question is like this. Now the second one is, second question of that category would be dx upon a square minus x square dx. Dx is already there. What is the substitution? Substitution for this, it was suggested that put x is equal to a sine theta. X is equal to a sine theta, so dx by d theta would be a cos theta. Derivative of sine is cos, and dx is equal to a cos theta d theta. Right, dx is equal to a cos theta d theta. So I can write here, this integration can be written as d, in place of dx I can write a cos theta d theta. Here in denominator this will be a square, x is a sine theta, so x square would be a square sine square theta. Right, now if I took a cos theta here and if I took a square common from denominator, then what will happen? If I take a common here and in denominator a common, then in denominator it will be left out 1 minus sine square theta. 1 by a is left. Numerator this would be cos theta. In denominator this will be cos square theta d theta. 1 cos cancels out. So it is d theta by 1 upon cos theta. So 1 upon cos theta is sec theta. So it will be integration of sec theta d theta. And we have learned that integration of sec theta is nothing else but log sec theta plus tan theta plus c. So can I write it like this? 1 by a. Now there is just transformation again. Retransformation. What to do for this? As we come to know that here, what is that? Sec theta tan theta, but what is the substitution? Sine and sine theta. So you must bring sec theta and tan theta in form of sine theta. How can you do that? Log sec theta can be written as 1 by cos theta, and tan theta can be written as sine theta by cos theta. So can I write like this? 1 plus sine theta by cos theta, right? So this is 1 by a log 1 plus sine theta by cos theta plus c, right? So what will happen? 1 by a log, in place of sine theta I can put x by a. X by a is equal to sine theta. Can I write like this? So here 1 plus x by a sine theta. Cos theta can be written as under root 1 minus x square by a square in the similar way. So what will happen? This will be a plus x, and in denominator it will be also a square minus x square. So it will be log of a plus x, and in denominator it will be a square minus x square. That can be written as a plus x into a minus x as well, right? Plus c. What happened for a square? This a square will come outside of the root, and a will be cancels out. A numerator में भी मिलेगा और a square root से बाहर आके a मिलेगा, तो numerator और denominator दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे? A cancel, तो ये बचेगा. अब ये root से एक चीज कटेगा तो ऊपर भी root पे बच जाएगा, यानी 1 by a log a plus x ऊपर में बचेगा root में, नीचे a minus x root में है, और root का मतलब power half होता है, तो इसलिए इसको half लिख सकते हैं. और ये हाफ इधर आके क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई, तो आ जाएगा आपका 1 बाई 2a log a plus x upon a minus x, right? Plus c, और ये होता है आंसर. तो इस तरीके से ये इसका डेरिवेशन है.
आप इस फॉर्मूले को आइंदा से इस तरह से डिराइव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको सीधे सीधे इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा जो पार्ट था इसका, उसके बारे में चर्चा करते हैं। क्या था तीसरा? कि dx अपॉन x स्क्वायर माइनस a स्क्वायर, इसका भी सब्स्टिट्यूशन वही था। क्या था सब्स्टिट्यूशन इसका? इसका सब्स्टिट्यूशन था कि हमने x को क्या बताया था आपको पुट करने के लिए, a sec थीटा या a cosec थीटा। तो dx इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? sec थीटा का डेरिवेटिव sec थीटा tan थीटा d थीटा। नाउ इंटीग्रेशन की बात करते हैं, dx के बदले a sec थीटा tan थीटा लिख सकते हैं, a sec थीटा tan थीटा लिख सकते हैं ना, d थीटा होगा। और नीचे हो गया हमारा x के बदले a sec थीटा, तो x स्क्वायर के बदले a स्क्वायर sec स्क्वायर थीटा माइनस a स्क्वायर, दैट विल कम अप a sec थीटा tan थीटा d थीटा। डिनोमिनेटर में a स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो sec स्क्वायर थीटा माइनस 1, यानी एक ऐसे एक कट जाएगा और यहां पर क्या बच जाएगा? अब देखिए, अब असली बात आती है, अब असली बात यह आती है कि अब इसको क्या लिख सकते हैं। तो ऊपर में बचेगा, नीचे में एक a कॉमन आ गया ये बाहर, और ये ऊपर में बच गया हमारे पास sec थीटा tan थीटा d थीटा। नीचे sec स्क्वायर थीटा माइनस 1 क्या होगा? tan स्क्वायर थीटा, तो एक tan से एक tan भी कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पे मिल गया 1 बाई ए sec थीटा और नीचे मिल गया tan थीटा। sec थीटा को नीचे ले आए तो ये tan थीटा क्या हो जाएगा? ऊपर जाके cos थीटा, तो ये हो जाएगा sec थीटा cos थीटा बाई sin थीटा। cos और sec क्या होता है? 1, यानी नीचे बच जाएगा ये कैंसिल हो जाएगा, नीचे बच जाएगा sin थीटा जो ऊपर जाके क्या हो जाएगा? cosec थीटा d थीटा। और आपको पता है कि cosec का इंटीग्रेशन क्या होता है? cosec का इंटीग्रेशन होता है log cosec x थीटा माइनस cot थीटा प्लस c। इसका मतलब फिर वैसे ही आ गया, 1 बाई ए cosec को लिख सकते हैं कितना, 1 बाई साइन, और यहाँ पे भी cos cot थीटा को क्या लिख सकते हैं, cos थीटा बाई साइन। तो ये हो जाएगा log of 1 माइनस cos थीटा ऊपर में और नीचे में आ जाएगा साइन थीटा, राइट ना। cos थीटा को हम क्या लिख सकते हैं? sec थीटा को x बाई ए, तो cos थीटा को क्या लिख सकते हैं? a बाई एक्स। तो ये हो जाएगा 1 बाई ए log 1 माइनस cos थीटा को x a बाई एक्स, a बाई एक्स, और साइन थीटा को अंडर रूट 1 माइनस ए स्क्वायर बाई एक्स स्क्वायर प्लस सी। अब ये कैंसिल होकर के हो जाएगा 1 बाई ए log, ऊपर में मिल जाएगा x माइनस ए और नीचे में मिल जाएगा क्या, अंडर रूट एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर, यहाँ पे भी वैसे ही कट जाएगा, और ये मिल जाएगा 1 बाई ए log, ऊपर में x माइनस ए नीचे में एक एक्स प्लस ए रह जाएगा, और दोनों का पावर क्या होगा, हाफ प्लस सी, क्योंकि एक हाफ से हाफ कट जाएगा, रूट बचेगा ऊपर में, रूट का मतलब पावर हाफ। और फाइनली ये भी हो जाएगा, ये 1 बाई टू इधर आके मल्टीप्लाई, लॉग एक्स माइनस ए अपॉन एक्स प्लस ए प्लस सी, ये हो गया आंसर। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो होते हैं उनका प्रूफ कर सकते हैं, लेकिन आगे से हम इन क्वेश्चंस की प्रूफ नहीं करेंगे, हम इसको डायरेक्ट ही इस्तेमाल करेंगे, और इसलिए ये स्पेशल इंटीग्रल कहलाता है, और इसे हम स्टैंडर्ड फॉर्म के तरह इस्तेमाल करते हैं, यानी हम इसे फॉर्मूला की तरह इस्तेमाल करते हैं, इसको प्रूफ नहीं करते। तो आइए कुछ क्वेश्चंस में हम इसको अप्लाई करके देखते हैं, है ना। तो फोर्थ क्वेश्चन ये लिखा है, dx अपॉन 4s स्क्वायर प्लस, चाहे 4 प्लस एक्स स्क्वायर ऐसा कुछ लिखा है, 4 प्लस एक्स स्क्वायर। तो आप इसको क्या कर सकते हो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लिख सकते हो dx अपॉन 2 स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा, dx अपॉन 2 स्क्वायर एक्स स्क्वायर, इसका मतलब हुआ ये एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर के फॉर्म में है, तो इसका फॉर्मूला होता है 1 बाई ए, एक जगह पर क्या है जी, एक जगह पर 2 है, तो 1 बाई ए tan इनवर्स x बाई ए, x बाई 2 प्लस सी, ये आंसर हो जाएगा, यानी आंसर आ जाएगा 1 बाई 2 tan इनवर्स x बाई ए, एक बदले 2 प्लस सी, डायरेक्ट लिख सकते हैं। अब इसका कोई मार्क्स कटेगा नहीं, ऐसा नहीं है कि इसको प्रूफ करना पड़े, आप इसे डायरेक्ट लिख सकते हैं i इज इक्वल टू। क्वेश्चन
क्वेश्चन नंबर 5, दूसरा एप्लीकेशन देखते हैं। आई इज इक्वल टू डी एक्स अपॉन 4x² + 1, ऐसा क्वेश्चन हो जाए तब क्या करोगे? तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आपको वही अप्लाई करना पड़ेगा, dx अपॉन पहले 4 को कॉमन ले लिया तो ये मिल गया x² + 1/4। अब हमने लिख दिया 1/4 dx अपॉन x² + 1/2 का होल स्क्वायर, x² + a² फिर वही फॉर्मूला आ गया। तो हम क्या लिख देंगे, 1/4 तो पहले से बाहर है, 1/a, a का मतलब 1/2, tan इनवर्स x/a मतलब 1/2 प्लस c, तो ये हो जाएगा 2 से 2 कैंसिल, बच जाएगा 1/2 tan इनवर्स 2x प्लस c आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो इस तरह के सवाल को सॉल्व करने का इस तरीके से हम कर सकते हैं। पहले x स्क्वायर के कोफिशिएंट को क्या करना होगा, 1 करना होगा, यूनिटी करना होगा। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप अल्टरनेटिव अप्रोच भी अप्लाई कर सकते हैं, बट एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, अल्टरनेट मेथड, कि आप इसी को लिख सकते हैं, ये जो 4x स्क्वायर है इसको लिख सकते हैं 2x² + 1² अब लिख देंगे x² + a² ले लिया, इसको समझ लिया, तो x² + a² 1/a यानी 1/1 इंटू टेन इनवर्स x/a, x का मतलब 1, यही हुआ। लेकिन x के कोफिशियंट से हमें डिवाइड करना होता है तो 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये आ गया 1/2 tan इनवर्स 2x प्लस c। ऐसे भी आप कर सकते हैं और ऐसे करेंगे तो ये क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6, और इस 6 क्वेश्चन में हम देखते हैं dx अपॉन, ये लिखा है 9x² - 1 dx। यहाँ पे भी वही कर सकते हैं उसी तरह से, आपको ये याद रखना होगा, ये हो गया dx अपॉन 3x² - 1 का स्क्वायर, यानी x² - a² टाइप का यहाँ भी हो गया। और आपको अगर याद नहीं अभी फॉर्मूला तो मैं याद दिला दूं कि dx अपॉन x² - a² इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है 1/2a log x - a अपॉन x + a प्लस सी। तो यहाँ पर आप उसी तरीके से इस इंटीग्रेशन का आंसर लिख सकते हैं, क्या होगा इस इंटीग्रेशन का आंसर, dx अपॉन 3x² - 1 का स्क्वायर को आप लिख सकते हो 1/2a, a का मतलब 1, log x - a यानी 3x - 1 अपॉन 3x + 1 प्लस सी। लेकिन आपको x के कोफिशियंट से डिवाइड करना होगा, यानी 1/3 से डिवाइड करना होगा, तो ये आंसर आ जाएगा 1/6 log 3x - 1 अपॉन 3x + 1 प्लस सी। अगर ये याद रखना पड़ेगा कि x के कोफिशियंट से डिवाइड करना होगा, अगर ये आप करना नहीं चाहते तो आपका अल्टरनेट मेथड पे जाना पड़ेगा। अल्टरनेट मेथड क्या है कि आपको पहले करना होगा क्या कि x के कोफिशियंट को यूनिटी बनाना होगा, यानी 1/9 कॉमन ले, ठीक है, फिर इंटीग्रेशन में लिखेंगे 1/x², 1/9 आ जाएगा 9 कॉमन लेने पे, उसको 1/3 का होल स्क्वायर लिख देंगे, और फिर आएगा ये 1/2a यानी 1/2 इंटू 1/3, एक जगह पे 1/3 आ गया, log x - a अपॉन x + a, x - a अपॉन x + a, ठीक है, प्लस सी। तो यहाँ देखिए 3 से ये 6, 3 टाइम्स कट जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा 1/6 log 3x - 1, ऊपर में नीचे 3x + 1, इसका एलसीएम 3 और इसका एलसीएम 3 दोनों कैंसिल हो जाएंगे और इस तरह से आंसर आ जाएगा। तो आपको दोनों में से जो पसंद आए वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डायरेक्ट लिख रहे हैं तो ये याद रखना बहुत जरूरी है कि x के कोफिशियंट से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब अगला एक सवाल देखते हैं, 7th क्या है, इसमें हम लिखते हैं dx अपॉन 4 - x², ये लिखा है। अब इसको कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए वही फॉर्मूला लगा देंगे, क्या dx अपॉन a² - x² नहीं, और आपको याद है फॉर्मूला क्या होता था dx अपॉन, बार बार मैं फॉर्मूला इसीलिए लिख रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए, ये होता है 1/2a log
प्लस एक्स अपॉन ए माइनस एक्स प्लस सी। तो आप यहाँ पे इस इंटीग्रेशन का आंसर क्या लिख सकते हैं, उस हिसाब से आंसर लिख सकते हैं कि 1/2a, a का मतलब 2, log of a plus x यानी 2 plus x upon 2 minus x plus c, ठीक है। तो ये हो गया 1/4 log of 2 plus x upon 2 minus x plus c। तो इस तरह से सवाल को हम कर सकते हैं। कई बार सवाल में इधर x के कोएफिशिएंट यूनिटी रहेगा, कई बार नहीं भी रहेगा। जब यूनिटी नहीं रहेगा तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए उसको देखना होगा कि क्या है। जैसे ये क्वेश्चन हो जाए 3x² - 2, अब ये तो थोड़ा डिफिकल्ट है, लग रहा है कि यहाँ पे कुछ है ही नहीं, तो आप इसको भी चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं, क्या √3x² - √2² ठीक है, और x² - a² वाला पैटर्न लगा सकते हैं। जब x² - a² वाला पैटर्न होता है, रिमेम्बर द डिफरेंस बिटवीन दिस टू, यहाँ x और यहाँ a हो तो ऊपर में x - a होता है, नीचे में x + a होता है। जब पहले a हो तो प्लस, पहले का मतलब प्लस, पहले का मतलब प्लस, ऐसे आप दिमाग में रखें तो ऊपर प्लस आएगा। a पहले हो तो प्लस, a बाद में हो तो माइनस। तो यहाँ पे आप आंसर लिख सकते हैं 1/2a, a का मतलब √2, और x के कोफिशिएंट से डिवाइड भी करना है, मतलब √3 से डिवाइड भी करना है, और क्या लिख देंगे, log √3x - √2 अपॉन √3x + √2, x - a, x + a + c। तो ये आ गया आपका पूरा का पूरा आंसर क्या आ जाएगा, 1/2√6 log √3x - √2 अपॉन √3x + √2 + c, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। एक क्वेश्चन और ले लेता हूं और उसको दिखाते हैं कि कैसे कर सकते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन, इंटीग्रेशन dx अपॉन, ये लिखा हुआ है 9 - 4x² इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है उसी तरीके से, तो हम इसको भी लिख सकते हैं dx/3² - 2x² और ये हो गया a² - x², तो आपको फॉर्मूला याद होगा क्या होता है a² - x², याद है आपको फॉर्मूला dx/a² - x² 1/2a log a पहले है तो प्लस, बाद में है तो माइनस। तो इस हिसाब से आप लिख सकते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन, क्या सॉल्यूशन लिख सकते हैं, 1/2a मतलब 3, और x के कोफिशिएंट से डिवाइड करना है तो भी आप लिख दीजिए 2, और क्या हो जाएगा log a plus x यानी 3 + 2x अपॉन 3 - 2x + c, यानी आंसर आ जाएगा 2 + 6 = 12, 1/12 log 3 + 2x अपॉन 3 - 2x + c, और इस तरह से आप डायरेक्ट आंसर लिख पाएंगे अगर आपको ऐसे क्वेश्चन दिए जाए तो। कई बार ऐसा होगा कि ये डायरेक्ट फॉर्म में नहीं होंगे, इनको आपको मॉडिफाई करना होगा, और कई बार क्वेश्चन ऐसे होंगे कि जैसे पावर 4 है, 4 में दे दिया जाए तो हम उसको थोड़ी ट्रांसफॉर्म कर लेंगे और तब भी हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। जैसे क्वेश्चन मान लीजिए कि ऐसा हो कि ऊपर में लिखा है x और नीचे में लिखा है कि 16 - x⁴ dx, अब इसको करना है तो आप पहले सब्स्टिट्यूशन करके इस फॉर्मूले में ला सकते हैं। कैसे ला सकते हैं, x² को t पुट कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा 2x dx = dt हो जाएगा। x dx के बदले आप क्या लिख सकते हैं, ½ dt लिख सकते हैं, तो ये क्वेश्चन हो जाएगा ½ x dx, ये है x, ये है dx, इसके बदले ½ dt, dt ऊपर हो गया, नीचे हो गया 16 को 4² और x² को t पुट किया है तो x² को t² लिख सकते हैं, तो ये हो गया 1/2 a, ये 1/2 तो पहले से है, 1/2 a, 2a का मतलब 4, log a plus t upon a minus t plus c, और आप यहाँ पे t की वैल्यू रख देंगे आंसर निकल जाएगा। t की वैल्यू क्या है, x square, 4 2 जा 8, 8 2 जा 16, 16 हो जाएगा,
ये हो जाएगा पूरा 16, यहाँ के बाद मैं यहाँ लिख देता हूँ, तो इसका आंसर आ जाएगा कितना, 1/16 log 4 plus x square upon 4 minus x square plus c, ये आंसर आ जाएगा और ये आंसर आप आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन को ट्रांसफॉर्म करने से भी आंसर आता है। अब मान लीजिए कि क्वेश्चन ऐसा हो, ये देखिए, फिर हम यहां लिखते हैं कि यहां पे लिखा है x स्क्वायर और ये लिखा है कि x टू दी पावर 6 माइनस 1 dx, तो आप यही करेंगे कि यहां पे लिख देंगे क्या, x टू दी पावर 6 को आप लिख देंगे कितना, x क्यूब को पुट करेंगे ताकि उसका डेरिवेटिव x स्क्वायर आ जाएगा। यही बात मैं बार बार आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको देखना होगा कि किसका डेरिवेटिव प्रेजेंट है, जिसका डेरिवेटिव प्रेजेंट होगा उसी को हम t पुट करेंगे। तो x स्क्वायर जो होता है वो x क्यूब का डेरिवेटिव होता है, इसलिए हम x क्यूब को t पुट कर देंगे। x क्यूब को t पुट कर देने से हमारी समस्या का समाधान हो जाएगा। x क्यूब को t पुट कर दिया तो ये हो जाएगा 3x स्क्वायर dx इक्वल टू dt, मतलब x स्क्वायर dx के बदले 1/3 dt आप लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, 1/3 x² dx के बदले dt, और चूंकि ये x क्यूब को t पुट किया है तो ये t स्क्वायर माइनस 1 हो गया। फिर आप फॉर्मूला लगा सकते हैं बड़े ही आराम से, 1/3 log t माइनस 1/2 a log x माइनस a upon x plus a होता है, तो ये आ जाएगा 1/2 a के बदले 1 log t माइनस 1 upon t plus 1 plus c, यानी 3 × 2 = 6, तो 1/6 log t माइनस 1, t का मतलब क्या है x क्यूब, तो x क्यूब माइनस 1 अपॉन x क्यूब प्लस 1 प्लस c, और ये हो जाएगा आंसर। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया कि इस तीन जो स्पेशल फंक्शन है उसका इस्तेमाल कब कब और कैसे कैसे करना है, और इसका डायरेक्ट इस्तेमाल करना है, इस फॉर्मूले को डायरेक्ट यूज करना है, इसको प्रूफ कैसे किया, ये आया कहाँ से, ये सारी बातें हमने बता दी है आपको प्रूफ करके, और ये सारी बता दिया कि कैसे इसको प्रूफ करना है। कई बार क्वेश्चन में लोग इसको इसी तरह से सब्स्टिट्यूट करके प्रूफ भी करते हैं, लेकिन उसकी जरूरत होती नहीं है, आप इसको इस तरह से सिर्फ याद रखें। और ये जो प्राइमरी सब्स्टिट्यूशन है इसको तो आप बिल्कुल दिल से याद रखें, इस पे मैं ये 2 स्टार लगा देता हूँ, आप इसको याद रखें। ये बाद वाला याद नहीं भी रखेंगे तो चलेगा, ये वाला पहला वाला तो जरूर याद रखें, पहला सब्स्टिट्यूशन ये जरूर याद रखें, बाद वाला नहीं भी याद रखेंगे तब भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन पहला जरूर याद रखें, और इस तरह के क्वेश्चंस की कुछ प्रैक्टिस कर ले, फिर हम अगले वीडियो में आपको और सारी बातें बताएंगे और आपको डिफरेंट टाइप का सिचुएशंस और डिस्कस करेंगे। तो ये भी एक टाइप था, इसको भी आप याद रख सकते हैं, ये भी एक टाइप हो गया, और ये टाइप 5 इसका नाम दे देते हैं, ये 5th टाइप का क्वेश्चन हो गया। स्पेशल इंटीग्रल का ये 1 पार्ट है, इसमें और भी होंगे, उनको भी ऐसे ही करेंगे, और उम्मीद है कि आपको ये समझ में आएगा, थोड़ा रिवाइज कर ले। वीडियो को कई बार आप देख सकते हैं, एक बार दो बार देखें, थोड़ी स्पीड ज्यादा है, और इसलिए ज्यादा है क्योंकि हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को टेकल किया जाए कम से कम समय में, और लंबे समय तक का वीडियो होगा तो आपका ये जो डाटा है वो भी बढ़ जाएगा, उसकी वजन बढ़ जाती है, भी बढ़ जाएगा, तो दिक्कत होगी आपको, इसलिए हमने थोड़ी स्पीड ज्यादा रखी है। तो आपको के उससे डरना नहीं है, आपको क्या करना है कि उसको पॉज करके या रिवाइज करके या रिवाइंड करके या बार बार देखना है, बार बार देखने से बात समझ में आ जाएगी, थोड़ा स्लो करके देख सकते हैं, और कोई दिक्कत हो तो हमें जरूर लिखें। हमारा ईमेल आईडी है arvindsingacademy@gmail.com, और मुझे खुशी होगी आपके सवालों का जवाब दे करके। किसी भी तरह का सवाल कहीं से भी आपको नहीं समझ में आता है तो आप हमें जरूर लिख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस।